हेलो मिस्टर वसंत जी, आपकी अंकल जी का फ़ोन आ रहा है, कृपया बात कर लीजिए एक बार। मिस्टर बसंत, आपकी फ़ोन की घंटी बहुत देरों से बज रही है। लगता है किसी को अर्जेंट बात करनी है आपसे वसंत जी। कृपया करके 2 मिनट समय निकालिए और बात कर लीजिए। मिस्टर बसंत, प्लीज़ पिकअप द फोन। आपको किसी ने दिल से याद किया है वसंत जी, कृपया करके फ़ोन उठाइए।